घंटी वाला बटन भी दबाएं। मैं साइकिल वाली घंटी बना था पहले। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह ज़ियाउर रहमान ने आज कटिंग कराई है बड़ी बेहतरीन किस्म की। ज़ियाउर रहमान ये कटिंग कहाँ से कराई है आपने? बादल उस्ताद से। ये पेशावर में है या इस्लामाबाद में? इस्लामाबाद। तो आप कटिंग कराने इस्लामाबाद जाते हैं? हैं? वाह यार, सरायकी चला, सरायकी होवे कि उर्दू होवे? उर्दू के सरायकी यार, उर्दू खुदा का बंदा, वो मॉडर्न बंदा है। पहाड़पुर में एक नया इस्लामाबाद खुला है। कहाँ पे है इस्लामाबाद? डेरा में। अच्छा, डेरा में इस्लामाबाद है। अच्छा, कितने पैसे लेता है वो कटिंग के? 30 रुपए। 30 रुपए लेता है वो, पूरे 30 रुपए। $30 या 30 रुपए? $3। 30 पाकिस्तानी डॉलर वो देता है ज़ियाउर रहमान उसको। और बकाया देता है वो आपको? नहीं देता, पूरे सारे के सारे रख लेता है वो। वाह। तो बाकी मसाज भी करता है सर पे, और मरोड़े शरोड़े देता है कि नहीं? कहाँ कहाँ मरोड़े देता है? हाथों पे, कंधों पे, सिर पे। हैं? उर्दू बेहतरीन है इसकी। कौन सी क्लास में हैं आप? 10वीं में। अच्छा, आप लोगों को ज़रा कहें कि ये मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, वीडियो शेयर करें, ठीक है, लाइक भी करें, घंटी वाला बटन दबाओ। घंटी वाला बटन भी दबाएं। मैं साइकिल वाली घंटी बना था पहले।